सुबह की नमाज़ ही देखें हज़रत हजरत इमाम हुसैन अली मकाम ने अपनी शहादत पेश फरमाई थी मस्जिदें आबाद हों और आज देखें मस्जिदें वेरान पड़ी गए मस्जिद में कोई आने वाला नहीं मस्जिद में कोई नमाज पढ़ने वाला नहीं आज तो हमें सहूलियात भी बड़ी मिली हुई लेकिन उसके बावजूद भी हम नमाज ना पढ़ें उसके बावजूद भी हम अपने चेहरे पर सुन्नत रसूल ना सजाएं और हम कलमा पढ़ें इमामी हुसैन अली मकाम के नाना जान का और हम नारे लगाएं कि हुरमत रसूल पर जान भी कुर्बान गए और भाई अपने ज़ाहिर हुए को तो पहले कुर्बान कर फिर नारे लगा फिर तू प्यारा भी लगेगा फिर तू जचेगा भी सही कि आज तू नारा लगा रखा है आज तेरा किरदार भी हुसैनी है आज तेरा अमल भी हुसैनी है आज दो दो तीन तीन किलो के मोबाइल हमारी जेबों में है नहीं थकते गम आपने किसी मौलवी साहब किसी आलिम साहब किसी कारी साहब किसी हाफि साहब की ज़ुबान से ये सुना है कि यार मैं दाढ़ी रखी है तो यार मेरे ना धोन बड़ा दर्द पैदा है मैं थक जाना इन्हों झों के के सुने किसी को जी किसी मौलवी ने कहा या किसी बुजुर्ग ने जिसने दाढ़ी रखी है वो कहे कि यार मैंने दाढ़ी रखी है और मेरी गर्दन में बड़ा दर्द रहता है किसी ने बोला नहीं ना बोला दो दो किलो का वज़नी मोबाइल हमारी जेबों में गए उसका वज़न हम उठा लेते गए जिसका कोई फ़ायदा नहीं जो हमारे किसी काम का नहीं और ये दाढ़ी जिसका कोई वज़न ही नहीं है इसको आज हमने पसे पुष्त डाल रखा है। तो एक बुज़ुर्ग ने फरमाया था क संगिया अ कख रख ल संगिया एक कख रख लें ने सवाल किया कि सरकार किस वास्ते ਮੈਂ ਐਸੀ ਕਰਨਿਆ ਨਾ ਜੀ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਦਾੜੀ ਰਖਾਨ ਲੱਗੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਬਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਗਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜੀ ਫਿਰ ਅਗੋਂ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਦਾੜੀ ਰੱਖੀ ਹੈ ਗਿੱਠ ਜਿੱਦੀ ਮੂੰਹ ਤੇ ਤੇ ਝੂਠ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੇ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਸਰਕਾਰ ਸ਼ਰਮ ਆਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਸੇ ਕਹਤਾਂ ਹਾਂ ਯਹੀ ਤਾਂ ਬਾਤ ਹੈ ਦਾੜੀ ਰੱਖੋਗੇ 1 ਦਿਨ 2 ਦਿਨ 3 ਦਿਨ 4 ਦਿਨ 5 ਵੇ ਦਿਨ ਸ਼ਰਮ ਆ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਯਾਰ ਗਲਤ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ पाँचवें दिन अकल आ जाएगी कि झूठ बोलकर सौदा नहीं बेचना नहीं जी सरकार पहले खुद न सही कर लिए फिर दाढ़ी रखा हैं अपने अमल ठीक कर लीए फिर दाढ़ी रखा यार तू दाढ़ी रख दाढ़ी सब कुछ सही करवा देगी तेरा तो बुजुर्ग कहन लगे ए कख रख लगू सवाल सरकार होना की है तो बुजुर्ग कहन लगे कि ए कख रख ल कल तेरा भी कख रह जाएगा तेरा भी कख रह जाएगा मैंने एक शेर पढ़ा ना कि हमारी बेवफाई पर भी वो इतना प्यार करते गए अगर हम बावफा होते तो क्या होते तो फिर जवाब आया दिल तो क्या चीज़ है हम रूह में उतरे होते दिल तो क्या चीज़ है हम रूह में उतरे होते लेकिन तूने चाह ही नहीं चाहने वालों की तरह कभी तो इस दर पे आया ही नहीं कभी तूने सर को झुकाया ही नहीं कभी तूने हमसे कुछ मांगा ही नहीं कभी तो यहाँ पर सवाली बन के आया ही नहीं अगर हम इस दर पर आए तो हमने दुआ की बारी ताला मेरा फला काम फंसा हुआ है वो हल हो जाए अब हम दुआ मांग रहे गए और दुआ के आदाब ये हैं कि दुआ का जो टाइम फ्रेम है जो दुआ की कबूलियत का वक़्त है वो अल्लाह के हवाले किया जाए दुआ करना हमारा काम है उसको पूरा फरमाना रब की जात का काम है हम क्या करते हैं? हम दुआ करते हैं बारी ताला मेरा फलां काम फंसा हुआ वो, वो सही हो जाए वो एक दो दिन में सही नहीं हुआ तो सरकार हमने कहा जी हमारी तो सुनी नहीं जाती हमारी तो कोई चीज़ कबूल ही नहीं हो रही तो हमने नमाज़ पढ़ी किस लिए अपने काम के लिए हमने दुआ की और उसके साथ हमने टाइम मुकर किया क्या बारी ताला इस टाइम में मेरी दुआ कबूल होनी चाहिए हालांकि दुआ के आदाब तो ये हैं कि दुआ तू कर गए और कबूल उस रब की जात ने करनी है उसको पूरा उसने फरमाना है वो कब फरमाना है वो किस वक़्त फरमाना है वो किस लम्हे फरमाना है वो ज़ात जानती है तो मेरे भाइयों अपने साथ और अपने मुशरे के साथ अपने घर वालों के साथ इतना बड़ी ज्यादियाँ ना करें रजी मैं दर्द दिल से यह बात कह रहा हूँ आपको वो इंसान ही क्या कि जो सुबह उठे रिजा की तलाश करे रात को वापस घर चला जाए वो इंसान है वो इंसान जो पैसे इकट्ठे करे हलाल हराम की तमीज़ किए बग़ैर और रात को जाकर बिस्तर पर सो जाए और कहीं मेरे पास टाइम नहीं कहीं मेरा जिसम थका हुआ है तो वो इंसान तो नहीं है वो इंसान तो नहीं है अब ये जो काम हम कर रखे हैं कि सुबह उठना है रिजक तलाश करना है पैसे जोड़ने हैं दुकान खोलनी है खाना पीना है फिर जाके सो जाना है ये काम तो जानवर भी करते हैं नहीं करते है। जानवर भी ये काम करते हैं सुबह उठते हैं खाना तलाश करते गए रात को घर चले जाते गए अब इंसान में और जानवर में कोई फ़र्क तो ना रहा खलक नल इंसान इंसानफी अहसन तकवीम ये आयत का तर्जमा किधर गया वमा जिन्ना वल इंसा अल याबून इस आया मुबारक का तर्जमा किधर गया अब इंसान में और जानवर में फ़र्क किस बात से आता गए वो इस बात से आता है कि अल्लाह रब्ज़त ने इंसानों को और जिन्नों को अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया और फरिश्तों से फरमाया कि ए फरिश्तों तुम मेरी इबादत करते हो तस्वीर बयान करते हो पाकी बयान करते हो लेकिन मुझे वो वक़्त बहुत पसंद है कि जब एक नौजवान उठता है सुबह की नमाज़ के वक़्त और रब के हुजूर हाजिर होता है और अपने गुनाहों से मुआफ़ी मांगता है और तोबा तायब होता है और पक्की और सच्ची तोबा करता है तो खाले के कायत अरश इलाही पर फरिश्तों से फरमा रखा होता है कि देखो आज एक नौजवान ने तोबा की है अर्श के फरिश्ते भी खुश हो रहे होते हैं कि आज एक नौजवान ने तोबा की है आज हर बंदे के पास बड़ा ज़ोर है भाई जान आज हर बंदा ज़ोर आवर है सरकार मैं जिम जाता हूँ सरकार में साठ किलो वज़न उठा लेता हूँ मैं दो मन वज़न उठा लेता हूँ और ये कोई पहलवान नहीं है जो बंदा दो मन तीन मन चार मन वज़न उठा लेता ना वो पहलवान नहीं है तेरी ताकत का उस दिन पता चलेगा जब सुबह की अज़ान के वक़्त एक किलो की रज़ाई तो अपने जिसम से उठाकर मस्जिद में पहुँचेगा फिर पता चलेगा तेरे अंदर ताकत कितना है तो कितना बड़ा पहलवान है मेरे भाइयों इस दर पर आके ना जो हमें मिलना गया वो किसी और दर पे नहीं मिलना औरों के पास जाओ दे ना देहदा बात है लेकिन रसवा भी करता गया जलील भी करता गया शर्मिंदा भी करता गया और कभी कभी कहता भी गया ओ भाई बस कर मेहरबानी कर मेरे पास है ही कुछ नहीं लेकिन एक दर है जहाँ से ना मांगो तो वो नाराज़ होता और अगर वहाँ पर आओ तो मांगने से भी ज़्यादा मिलता गया और कभी शर्मिंदगी का सामना भी नहीं करना पड़ता और तो तू किसके पीछे भाग रहा है तू दुनिया के पीछे ना भाग दुनिया के पीछे भागेगा तो अल्लाह तुझे थका देगा तेरे पास कुछ भी नहीं रहना तू ऐसा कर तू दुनिया के बजाय दुनिया वाले के पीछे भाग तेरे सारे मामला अच्छे हो जाएंगे तेरा सब कुछ अच्छा हो जाएगा